ओके, सो CSS स्टैंड्स फॉर, व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ CSS? कास्केडिंग स्टाइल शीट. इट्स कास्केडिंग स्टाइल शीट. ओके, सो वी डिड, वी स्टडीड HTML इन द लास्ट टर्म. सो यू माइट हैव नोटिस, जब भी हम HTML में काम करते हैं, वी आर सिंपली डिजाइनिंग द वेब पेजेस यूजिंग द HTML. सो ऑल दोज वेब पेजेस विच यू हैव डिजाइंड यूजिंग HTML, दोज आर द स्टैटिक वेब पेजेस, राइट? यही डिफरेंस है. दोज वेब पेजेस आर नॉट डायनेमिक, वो लाइव वर्किंग वाले वेब पेजेस नहीं है जितने भी आपने HTML के साथ बनाए. सो वट इफ वी वॉन्ट टू मेक अवर वेब पेज इंटरेक्टिव, वी वॉन्ट टू मेक अवर वेब पेज डायनेमिक, सो वट वी हैव टू डू, देयर इज वन कॉम्बिनेशन, यू कैन से वन टेक्नोलॉजी, और यू कैन से नाउ दिस इज नॉट अ लैंग्वेज, नीदर दिस इज एनी वेब स्टैंडर्ड, दिस इज सिंपली, यू कैन से इट इज अ टेक्नोलॉजी विच इज अ कॉम्बिनेशन, एक्चुअली कॉम्बिनेशन ऑफ HTML, CSS, JavaScript, DOM, that is Dynamic Object Model. So that is DHTML. So write down the full form, HTML, Hypertext Markup Language. Full forms likh lo pehle. CSS, Cascading Style Sheet. HTML, Hypertext Markup Language. Next is DHTML, Dynamic Hypertext Markup Language. So once again, I'm saying HTML is a language. It is a web designing language, but it only helpful in creation of static web pages. Static web pages means the web pages which are not interactive. These are the stilled pages. Whatever the data you have filled inside the HTML coding, that data will prevail on the web page, on the web browser. But when you want your page to be interactive, you can use the technology which is actually the combination. Combination में अब क्या क्या आ रहा है हमारे पास? HTML, CSS, we can use JavaScript to make it little interactive. Fully interactive इनसे भी नहीं बनेगी, because at the back end we have to use PHP for that. But आप इसको फ्रंट एंड पे भी लिटल इंटरेक्टिव बना सकते हो यूजिंग दीज टेक्नोलॉजीज, दी DOM, दैट इज डायनेमिक ऑब्जेक्ट मॉडल. ओके, एनी डाउट टिल नाउ? यस, एनी डाउट टू एनीवन? HTML, CSS, JavaScript एंड DOM, डायनेमिक ऑब्जेक्ट मॉडल. एंड आई ऑलरेडी टोल्ड यू द एक्सटेंशन फॉर CSS. That is .css. You have to save the file using .css only in case if you are using external CSS. बाकी किसी में भी नहीं use होगा, क्योंकि हम बाकी .html के साथ ही save करेंगे, right? So three kinds of style sheets we are having. कौन कौन सी है? First one is inline. Second, internal. Third, external. When we are using inline or internal CSS, so that means only the HTML document is to be used, which we are going to save it with .html extension. But when we are using external CSS, so in that case, there will be two separate files. One HTML file will be there, and other will be जो आपका सेकेंड डॉक्यूमेंट रहेगा वो आपका CSS का डॉक्यूमेंट होगा. सो टू डॉक्यूमेंट्स विल बी देयर इन केस ऑफ एक्सटर्नल CSS, इफ यू आर यूजिंग द एक्सटर्नल स्टाइल शीट. इन केस ऑफ इनलाइन एंड इंटरनल ओनली HTML डॉक्यूमेंट विल वर्क. तो आपको उसको .html से ही सेव करना है, सेम इन केस ऑफ इंटरनल ऑल्सो. ऑल राइट, द नेक्स्ट डिफरेंस इज इनलाइन का मैंने आपको पहले ही बताया, दी प्रायोरिटी इज हाईएस्ट, उसके बाद इंटरनल को प्रायोरिटी मिलती है, दी लास्ट वन इज फॉर द एक्सटर्नल इफ वी आर यूजिंग ऑल दी थ्री काइंड ऑफ स्टाइल शीट्स इन अवर HTML डॉक्यूमेंट. अगर आप इनलाइन स्टाइल शीट यूज कर रहे हैं
So for that, you have to use style attribute. इस केस में आपको क्या यूज करना है? Style attribute. But if you are using internal CSS that we have already done before vacations, so that is style tag. And style tag is to be used inside head tag. I hope you people have remember. Style tag वाला काम सबको याद है, हमने किया था before vacations using the p tag. If you people remember, अगर practice की हो तो. Okay, tell me how many of started working on the project ko review karne ke liye bola tha, you have to incorporate the css now that you did in the first term. Usme humne simply html ke sath project banaya hai, to jinhone abhi tak nahi start kiya, so start doing that. Apna project open karo, jitni bhi aapki formatting using aapne html lagayi hui hai in the first term project. Now the same project is to be continued. You have to expand that project using a CSS. Jitni bhi formatting hai, wo CSS ke saath karo. Theek hai? To uska thoda layout change kar do. Menus ka jaise background de do using a CSS. To aapko wo sare pages ke upar different CSS documents lagane. So start working on that. Otherwise, baad mein aapke paas time nahi rahega ki aap project ko dobara se review karo. Jitna jitna roz ka time mil raha hai. So spend time on the project and start reviewing with the CSS. Okay, chalo. Coming back to the topic now. Inline mein we are going to use style attribute. In case of internal, we have already used style tag that is to be used inside the head tag. External CSS style sheet mein we will have one HTML document that is to be linked with the second CSS document. Means total two documents बनेंगे इसमें, एक HTML का document रहेगा, एक CSS का रहेगा. तो जितना भी आपका काम है HTML का वो सारा एक में रहेगा, formatting आप सारी दूसरे में लेके जा रहे हैं. And then you will finally link these two documents using a link tag. हम वो link tag से दोनों को link करके उसकी properties HTML tags के ऊपर reside कराएंगे. Got it? Any doubt? यहाँ तक सबको clear है? Then, bachche, I told you the syntax for applying the CSS. So there will be some selector, then curly brace, then property declaration. आप एक selector बनाते हो, selector के अंदर आप एक property declaration देते हो, जिसकी एक property रहती है और property की एक value रहती है, and you have to separate it using a semicolon. Okay? फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने आई थिंक पी टैग में लगाया था, सो अंडर पी टैग यू कैन सेट द कलर ऑफ अ टेक्स्ट लाइक दिस. सो कलर इज अ प्रॉपर्टी, रेड इज अ वैल्यू. वेन यू वॉन्ट टू सेपरेट दिस प्रॉपर्टी यू कैन गिव सम अनदर प्रॉपर्टी, फॉर एग्जाम्पल बैकग्राउंड कलर लाइक दिस. नो नीड टू पुट सेमीकॉलन एट द लास्ट अगर आप लास्ट प्रॉपर्टी लगा रहे हो तो. लेकिन इन बिटवीन मल्टीपल प्रॉपर्टीज आर टू बी सेपरेटेड बाय अ सेमीकोलन. क्लियर? यहाँ तक सबको क्लियर है? ये तो हो गया कि हम पी टैग को एक सिलेक्टर बना रहे हैं और उसके अंदर हम प्रॉपर्टीज लगा रहे हैं. सो दिस इज बेसिकली यू आर यूजिंग आइदर इन केस ऑफ इंटरनल और एक्सटर्नल. ये इंटरनल और एक्सटर्नल में बन रहा है और ये सब कुछ स्टाइल टैग में हो रहा है. एक्सटर्नल में वी डू नॉट रिक्वायर एनी स्टाइल टैग, आप डायरेक्टली ऐसे ही कोडिंग लिखना स्टार्ट कर दोगे सीएसएस की. बट इन केस ऑफ इंटरनल बिफोर दिस पी टैग यू हैव टू ओपन अ स्टाइल टैग एंड बिफोर स्टाइल टैग यू हैव टू ओपन अ हेड टैग. लेकिन अगर आप इनलाइन से बना रहे हैं तो हम उसके लिए सिंपली बट वी विल डू वी विल सिंपली राइट इट लाइक दिस. एचटीएमएल में हम टैग लिखते हैं पी टैग यूजिंग द एंगुलर ब्रैकेट. तो एंगुलर ब्रैकेट के अंदर आपने पी टैग लगाया. And here you have to write the attribute style. Style equal to जो भी आपको प्रॉपर्टी देनी है लाइक दिस. एंड हेयर द टेक्स्ट एंड देन यू हैव क्लोज अ पी टैग. सो दिस इज द सिंटैक्स ऑफ गिविंग द सीएसएस यूजिंग इनलाइन स्टाइल शीट. क्लियर? ओपन द टैग. Under the tag, you will give the attribute style. Style equal to property. जो भी आपको CSS की property लगानी है,
एंगुलर ब्रैकेट क्लोज वट एवर द टेक्स्ट वेयर द प्रॉपर्टीज आर टू बी अप्लाइड वो टेक्स्ट एंड क्लोज रहेगा एंड देन यू हैव टू राइट द क्लोजिंग टैग. Yes, now tell me any doubt in case of inline and internal. Any doubt? Inline or internal? Yes, bache? Ma'am, inline मैंने वो नहीं मैंने curly brackets properties के साइड पे. No. इनलाइन में क्योंकि हम उसको एट्रीब्यूट बना रहे हैं ना दैट इज यूज इनसाइड द टैग जैसे हम सिंपल एचटीएमएल में काम करते हैं. We will not put curly brace. Curly brace आप सिर्फ तब लगाओगे जब आप internal use कर रहे हो या फिर आप external use कर रहे हो क्योंकि हम उसमें tag बनाएंगे. Second में जानी है तो comma लगाएंगे कि semicolon. किसमें? तो semicolon. जब आपको separate करना है तो फिर आपको semicolon से separate करना है. अगर आपको दो properties लगानी है in this style attribute. Clear? Should we do one practical? Yeah. तो आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा. एक डॉक्यूमेंट बना लेते हैं. फर्स्टली टेल मी द ओवरऑल बेसिक आइडिया इज क्लियर डिफरेंस बिटवीन द थ्री. तीनों में डिफरेंस क्लियर होगा किसमें क्या बनेगा. इनलाइन में स्टाइल एट्रीब्यूट बनेगा. इंटरनल में स्टाइल टैग बनेगा. इन केस ऑफ एक्सटर्नल सेपरेट सीएसएस फाइल इज टू बी यूज. तो टूडे वी आर जस्ट डूइंग इनलाइन एंड इंटरनल. टुमारो हम एक्सटर्नल पे आएंगे. इंटरनल आप ऑलरेडी एक बार प्रैक्टिस कर चुके हो लैब में भी. So let's do it. Ma'am, you project बच्चे your voice is not audible. Ma'am, CSS ने project दिया होगा. तो आपने project दिया उसमें inline use करनी है या external? You can use any. Better okay. है कि आप एक web page के लिए CSS का external document बना लो. एक web page पे आप internal और inline use कर लो. आपके पास वेबसाइट है तो आप वेबसाइट के ऊपर यू आर हैविंग मल्टीपल पेजेस. यूज डिफरेंट काइंड ऑफ स्टाइल शीट्स फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ पेजेस. सो सारी ईसीएसएस इनकॉर्पोरेट हो जाएगी उसमें. यस यस यू कैन. मैंने आपको पहले भी बताया था क्योंकि काफियों के प्रोजेक्ट्स में भी प्रॉब्लम थी. यू कैन एक्सपैंड यू कैन एड मोर पेजेस. अगर आपका जो लेआउट भी बना है आप उस लेआउट को भी डिफर कर सकते हो क्योंकि जो प्रॉपर्टीज आपको सीएसएस से मिल रही हैं दैट आर नॉट अवेलेबल इन द प्रॉपर्टीज ऑफ एचटीएमएल. एचटीएमएल में तो आप बैकग्राउंड कलर ही नहीं दे सकते हो. अगर मैं सिंपल से अगर आपको एग्जांपल बताऊं हमने पी टैग लेके उसका बैकग्राउंड कलर सेट करते हैं राइट. कैन वी यूज दैट इन केस ऑफ एचटीएमएल? नो. एचटीएमएल में आप सिंपल पी टैग लगा रहे हो लेकिन उसका पैराग्राफ का कोई बैकग्राउंड कलर नहीं दे रहे हो. तो यू कैन यूज using the CSS आपको वहाँ पे एक एडवांटेज मिल रहा है. फिर अगर आप बैकग्राउंड कलर दे रहे हो तो वहाँ पे बॉर्डर्स लगा दो. बैकग्राउंड कोई बॉर्डर दे सकते हो शेडिंग्स दे सकते हो तो उसके लिए हम बॉर्डर स्टाइल्स एट्रीब्यूट यूज करेंगे. सॉरी बॉर्डर स्टाइल प्रॉपर्टी यूज करेंगे CSS की. ठीक है. सो दिस वे यू हैव टू मॉडिफाई योर प्रोजेक्ट. नाउ पूरा का पूरा नहीं चेंज करना. आपके पास एक रफ लेआउट जैसे आप समझ लो आपका वेबसाइट का रेडी है. यू जस्ट हैव टू यूज द थिंग्स ऑफ CSS टू एक्सपैंड. ओके एक एक पेज करके स्टार्ट करो. अभी सारी वेबसाइट नहीं पकड़ो. पहले एक पेज पे काम करो जहाँ पे जो जो मेन्यू लिस्ट वगैरह बनाई है उनको एक डिफरेंट सा स्टाइल दो बॉर्डर्स दो. ऐसे धीरे धीरे करके पूरी वेबसाइट को कवर करो. डोंट रश इन टू द कंप्लीट वेबसाइट एट वंस. ऑलराइट चलो सो लेट्स डू इट प्रैक्टिकली नाउ. Notepad is visible. DOM Dynamic Object Model. Okay, I'm just simply making the rough layout.
So this is the structure you people already aware of. Right? Now, here the title will go. Now here, if you are using a style tag, so this is a internal style sheet. So I'm going to use internal style sheet by using a style tag. Okay. तो यहाँ पे जब आप स्टाइल टैग में कोई भी अपना प्रॉपर्टी बना सकते हो. फॉर एग्जाम्पल पी टैग का ही ले लेते हैं. सो पी इज अ टैग हियर. टैग मीन्स द सिलेक्टर. किसको आप सिलेक्टर कर रहे हो और किसके ऊपर आपने प्रॉपर्टी को अप्लाई करना है. सो दैट विल बी अ सिलेक्टर. राइट. सो पी देन यू विल पुट कर्ली ब्रेस. नाउ हियर यू हैव टू राइट अ प्रॉपर्टी. अभी यहाँ पे मैं सिंपल इतना ही ले रही हूँ. So now use P tag here. Close the P tag. So P tag में भी देखो यहाँ पे I have applied the color as red. अभी अगर मैं नहीं लगाऊंगी तो by default you people know that the background color will be white and the text color will be black by default. So let's save it. So simple, I have applied one P tag, then the color using a CSS property. Now look at the coding once again. I have given color here as red. Now let's specify the another property. Now we have to differentiate. We have to separate it with the semicolon. So background hyphen color as green. You can give it in a single line also, or you can give it like this. आप उसको next line में भी break करके लेके जा सकते हो, ठीक है? So let it be. I'm going to save it. तो ये उसका background color आ गया. Done. Now the next property. Let's set the height and width for same. Width. हंड्रेड पिक्सल एंड हाइट 150 पिक्सल. क्लियर. तो ये हमारा हाइट एंड. अब देखो पहले आ रहा था वेलकम 2022 इन अ सिंगल लाइन, बट माइट बी द विड्थ दैट आई हैव गिवन That is less as comparatively to a text, so इसलिए उसने टेक्स्ट को ब्रेक करके नेक्स्ट लाइन में ब्रेक करा, राइट? तो ये चीज क्लियर हो गई. अब दिस इज द इंटरनल स्टाइल. इंटरनल स्टाइल मीन्स वेयर यू हैव यूज द स्टाइल टैग. नाउ व्हेन आई वांट टू गिव इनलाइन स्टाइल शीट, तो नाउ फॉर दैट आई एम यूजिंग डिफरेंट टैग H1. यहाँ पे H1 के अंदर आई एम गिविंग अ हेडिंग. H1 क्लोज. ओके, ये सिंपल अभी मैंने HTML का कोड दिया यहाँ पे. सो द हेडिंग इज देयर. नाउ व्हेन आई वांट टू गिव द स्टाइलिंग यूजिंग इनलाइन, सो यू विल यूज हियर स्टाइल एट्रीब्यूट. अब P टैग पे देखो मैंने यहाँ पे स्टाइल टैग बनाया, सो दिस इज इंटरनल. बट व्हेन यू आर यूजिंग द इनलाइन, तो इनलाइन आपने वहीं पे यूज कर देना है. After body tag, जो body का आपका content है, whatever the content that will go inside the body tag, right? तो जितना भी content आपका body tag में आ रहा है, आप जो भी tag use कर रहे हो, उसके अंदर ही आपने style attribute बना देना. H1 style equal to यहाँ पे मैं इसका color different कर रही हूँ. Color blue.
ओके कुछ नहीं करना, स्टाइल एक एट्रीब्यूट बनाया, एट्रीब्यूट की एक वैल्यू सेट करी, वैल्यू हम सेम वे में वैसे ही सेट करेंगे, प्रॉपर्टी कॉलन एंड देन इट्स वैल्यू. सो एच वन स्टाइल कलर एज ब्लू, तो कलर उसका ब्लू आ गया. गॉट इट क्लियर. अब नेक्स्ट, व्हेन आई वांट टू डिफरेंशिएट इट, फॉर एग्जांपल हेयर I want to give background color also. So background hyphen color yellow. अब देखो स्टाइल के अंदर एक प्रॉपर्टी लगाई, सेमीकॉलन से सेपरेट करा, सेकेंड प्रॉपर्टी लगाई. सी क्लियर हाउ टू यूज इन लाइन. मैंने सेम प्रॉपर्टीज लगाई है, पी टैग में भी कलर एंड बैकग्राउंड कलर सेट करे, एंड इन दी एच वन ऑल्सो द सेम प्रॉपर्टी कलर एंड बैकग्राउंड कलर. द ओनली डिफरेंस इज दैट इज यूजिंग द स्टाइल टैग एंड दिस इज यूजिंग द स्टाइल एट्रीब्यूट. अब यहाँ पे बताओ, एनी डाउट टू एनी वन? यस बच्चे, एनी डाउट हाउ टू यूज इन लाइन सी एस एस? Both the style sheets are clear. Yes, Vansh. Shantanu, Amrit, respond, बच्चे. How should I come to know कि आपको ये दोनों में difference clear हुआ है या नहीं हुआ? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Properties कैसे separate करनी है? अब आप इस पे भी width लगा सकते हो. Width and height आप इस पे भी लगा सकते हो. Same वही करना है आपको. Simply put semicolon. Give width. कितना आपको विड्थ रखना है, वहां पे मैंने 100 पिक्सल लिया है, तो लेट इट बी इफ आई एम टेकिंग हियर 500 पिक्सल. देन सेमी कॉलन वंस अगेन, गिव द हाइट. राइट, यू कैन मेक इट इन द सेंटर ऑल्सो. तो सेंटर करने के लिए कौन सी प्रॉपर्टी लगाएंगे? टेक्स्ट हाइफन अलाइन सेंटर. फॉर अलाइनिंग द टेक्स्ट इन द सेंटर, टेक्स्ट हाइफन अलाइन सेंटर. इट्स नॉट वर्किंग, जस्ट अ मिनट. हमने ये यूज करा है पहले भी. Background color, then width, then height. Semicolon, text. Clear? Clear हो गया बच्चे? The property is clear. Now the text is appearing in the center. Please show the coding. Yeah. Simply write the property text hyphen align colon center. Okay. Now the next thing, there is one rule that is called universal rule in CSS. So universal rule says, when you want some property to apply it for the whole of the web page, पूरे के पूरे web page पे same एक ही तरह की formatting रहे, so instead of writing the same formatting under even every tag, अगर आपके पास एक web page पे 7 to 8 tags are there, you should not write the same coding for every 7 to 8 tags separately. What we will do, we will use one selector tag that is universal selector. अगर आपको याद हो base font. Remember the base font tag? Font tag से क्या होता था, whatever the properties you are applying using the font tag, तो उतने portion पे ही चलता था जितने पे आप font tag apply करते थे. Means एक आपका enclosed based बन जाता है, right? जहां से start हुआ, जहां पे खत्म हुआ, only the document, the text which is enclosed inside the font, that only there the properties will get reside.
लेकिन अगर आप बेस फॉन्ट लगाते हो तो दैट इज फॉर द ग्लोबली. अगर आपको पूरे के पूरे वेब पेज के लिए सेट करना है, ग्लोबली सेट करना है, तो हम बेस फॉन्ट लगाते थे. नाउ सिमिलरली इन दिस सीएसएस व्हेन यू वांट टू अप्लाई प्रॉपर्टीज थ्रू आउट द पेज ऑन एवरी टैग, सो वी आर हैविंग वन रूल दैट इज कॉल्ड यूनिवर्सल रूल. तो यूनिवर्सल रूल आप किससे डिपिक्ट करोगे? यूजिंग द एस्ट्रिक साइन. एस्ट्रिक साइन, दिस एस्ट्रिक साइन मीन्स द प्रॉपर्टीज will be applied on all the tags throughout the page. Whatever the properties you will write by writing this star symbol, this is asterisk sign, this is called the universal rule. For example, मुझे पूरे के पूरे जो है web page का font है that I want to set same. Heading के लिए भी वही set करना है, paragraph के लिए भी वही set करना है. So you can write font family like this by making it a universal rule. See, you might have seen the difference in the output now. Font जो था Happy New Year का और Welcome 2022 it gets changed क्योंकि मैंने universal ही उसको set कर दिया. Okay? Same way अगर आपको कोई और property लगानी है, for example, font size. Now you can see the font size is same. Heading का भी, paragraph का भी. तो it is too smaller. तो इसको थोड़ा change कर देते हैं. Clear? So this is called universal rule. So you can just make a settings globally which will decide over the full-fledged web page using the asterisk sign. So this you can either to be used inside the internal or in case of external. कुछ नहीं करना, आपको एक star symbol लगाना है और star symbol का मतलब है कि ये body पे लग रहा है, पूरी की पूरी body पे लग रहा है. अगर आपको star नहीं लगाना तो आप यहाँ पे body भी लगा सकते थे, लेकिन अगर आपको specially पूछा जाए universal rule क्या है, तो universal rule में we have to put asterisk sign. Clear hai? Yes, any doubt in the today's topic? So we discussed three concepts: inline, internal, and universal selector. Any doubt? So kal hum external karenge and then we will just doing the properties for different kind of sections. Ki font ki kya hai, text ki properties kya hai. The basic three style sheets are over till tomorrow. Two we have done today and one external is just left that we will cover tomorrow. Any doubt, bachche, anyone? Haan, CSS bas sirf properties pe hi hai, to hum sari properties hi ab discuss karenge kis property se kya hona hai. Inline is very easy to use. Just simply you have to make the attribute. Any doubt? Universal rule clear hai? So do give it a practice at home. एक बारी आ universal rule खुद चला के देखना. जैसे मैंने background color set किया है, तो आप ऐसी background color इधर भी set कर सकते हो for the full fledged web page. ठीक है, जो properties आप चाहते हो कि पूरे के पूरे web page पे reside करे, so you can use inside a universal rule, universal selector. So that will act as a global settings, right? ये चीजें आप अपने प्रोजेक्ट में वेब पेज के अंदर CSS के थ्रू लगा दो. Yes, any query from anyone? The topic is clear? Yes or no? No one yes, wants to give reply. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Dono style yes, ma'am. Sheets and the universal rule. Okay. Yes, ma'am. So we will meet you. We will see you tomorrow then, and we will be doing external. I mean, notes bhej dena. E notes bhej dena. Iske koi notes nahi hai.
इंटरनेट हो गया कंप्लीट इंटरनेट के तो वे नहीं नो वी विल कवर दैट टॉपिक ना अभी हम सीएसएस कर रहे हैं सो लेट्स होप क्या पता मामा भी नोट्स भेज देना नोट्स भेज देना हम क्या कॉपीयां गाली करनी ओके वी विल सी व्हेन दैट टॉपिक विल कम अभी तो राइट नाउ वी आर ऑन द सीएसएस सो फोकस ऑन सीएसएस फर्स्ट फोकस ऑन योर प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट को ओपन करो उसमें ये चीजें अप्लाई करो एक पेज तो बनाओ आज